दोस्तों, ये दोनों बैल बहुत मेहनती हैं। ये दोनों मिलकर खेतों में हल चलाते हैं और अमरूद का बाग लगाते हैं। ये दिन रात मेहनत करते हैं और कुछ ही दिनों में इनके अमरूद का बाग तैयार हो जाता है। लेकिन एक दिन एक भालू उनके बाग में आ जाता है और मजे से अमरूद तोड़कर खाने लगता है। जैसे ही एक बैल इसे देखता है, वह भालू को मना करने लगता है, लेकिन भालू गुस्से में आकर उसे पटक देता है। बैल रोते हुए यह बात दूसरे बैल को बताता है। फिर दोनों मिलकर उस भालू का मुकाबला करते हैं और उसे डराकर भगा देते हैं। तो दोस्तों, क्या अभी तक आपने इन दोनों मेहनती बैलों के लिए एक लाइक नहीं किया?